गाइस, आपको वीडियो अच्छे लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दोस्तों ये हमारा दुकान है हिंदुस्तान टायर सर्विस के नाम से। हिंदुस्तान टायर में आपको स्वागत है। आप लोग कैसे, आशा करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं अपना दुकान दिखाने वाला हूँ गाइस, कि मेरा दुकान कैसा लगता है, क्या चीज़ का दुकान है, सब चीज़ मैं बताने वाला हूँ आज। आप लोग बने रहे वीडियो में। अच्छा लगे वीडियो को तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। दोस्तों आप गरीब को हेल्प करें, ऐसा थोड़ा लाइक शेयर कीजिएगा तो थोड़ा हिम्मत बढ़ेगा ऐसा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो पीछे देख रहे हैं ये होटल है, जो होटल बंद हो गया है। होटल क्यों बंद हो गया? फेल हो गया। वो होटल चला नहीं, रोड बंद हो गया इधर का। इसके चक्कर में ये पार्किंग है जो दिख रहा है आपको, सब गाड़ी लगता है, देख सकते हैं। ये हमारा दुकान है गाइस। देख सकते हैं, यहीं पे अपन गाड़ी लगा के काम करते हैं। इधर पार्किंग है, आपको बता दिए। इस तरफ रूम है, रूम में कौन कौन गाला है देखिए। ये हमारा कंपनी का ऑफिस है। इसके अंदर ये कांच का है, आप लोग का कांच फिट कराना है आइएगा इधर, अच्छा फिट करते हैं। इस तरफ भंगार वाला है जो लोहा हुआ लेते हैं। इस तरफ चाय नाश्ता का है गाइस। ये हमारा लिक्विड भी मिलता है इधर। ये हमारा गाड़ी है जो सुपर बाइक के नाम से जाने जाते हैं हमारे लिए। ये हमारा टायर है सब, छोटा गाड़ी के भी टायर मिलता है दोस्तों ज़रूरत पड़ने पे। ये मेरा भाई सो रहा है। ये ग्रीस है, ग्रीस मशीन जो आपको बताए थे एक बार शॉर्ट वीडियो में, एक बार बताए थे कि ग्रीस मारने का मशीन है। ये हमारा टाकी है जिसका वीडियो तो बना दिए। ये सब कॉक है, देख सकते हैं। ये हवा का है, फिल्टर साफ करने का। इधर ये मशीन का है, ये ट्यूबलेस टायर में हवा डालने के लिए डायरेक्ट। इधर पानी निकाल के देखते हैं, है पानी, देख सकते हैं। देख सकते हैं, ये हमारा 5 का है कंप्रेसर, ये 7 का इंजन, ये 3 का है, 5 का मोटर। पानी ख़त्म हो गया, भरेंगे। ये हमारा दुकान जो लिक्विड भी मिलता है दोस्तों, टाटा कंपनी के और ये आइसर कंपनी के। यहाँ पे मैं सोता हूँ इधर, खाना उना। ये देखिए हमारा एक किचन है, ये हमारा किचन है। देख सकते हैं हमारा होम थिएटर ख़राब हो गया है अभी। देख सकते हैं गाइस, जितना भी गाड़ी है ना सबका ट्यूब भी रखते हैं, मोटरसाइकिल वोटरसाइकिल के। ये पंचर के हीटर है, नट खोलने का मशीन, ये सब अपना व्यवस्था है गाइस। देख सकते हैं टाइलीवर ऊबर हमारा पूरा हथौड़ी, छेनी हथौड़ी, जग है इधर, देख सकते हैं। इस तरफ एक ग्रीस पंप है इधर परा वाला। ये हमारे ये जो रिंग निकालने के लिए सिंगल रिंग, ये मीटर है दोस्तों। लाइट जल रहा है अभी, देख सकते हैं। आप लोग को वीडियो कैसा लगा बताइएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करेंगे दोस्तों। ये हमारा दुकान रहा। ये मैं आग जला के बैठता है इधर रात में, कि ऐसा कोई चोरी चारी मत करके ले जाए। हेलो गाइस, आपको वीडियो अच्छे लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दोस्तों ये हमारा दुकान है हिंदुस्तान टायर सर्विस।